Pass on chai. Good morning everyone and welcome back to the channel on the 47th National Day of Dubai. सही कहा है, 47th National Day है ना। आज बहुत अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स लगेंगे, तो अभी हम जा रहे हैं इवेंट की तरफ। It's 10 in the morning, तो इसलिए आंखें ज़रा खुली नहीं है। उबर का इंतज़ार करें। करीम हम यहाँ भी यूज़ कर रहे हैं। चाचा करीम कॉस्ट लेस देन द रेस्ट। नाश्ता भी नहीं कर देते हैं लोग, कितने ज़ालिम हो तुम लोग यार। जल्दी उठा कर देना, नाश्ता करना। जल्दी उठा देना था ना, आज पहली दफ़ा मुझे पता ही नहीं कि फ़ोन बजा है कि मुझे शक था, वरना आपका फ़ोन ट्रिंग ट्रिंग करके आ ही जाना था। ही जाना उठा तो वो उठे हुए थे, वो 9:30 उठे थे। वो भी लेट उठे ना, 9:30 उठ के 10 बजे निकल गए। तो सारे आज एग्जॉस्टेड थे एक्चुअली। नहीं जाता, ये चेक करो ये कितने 1 2 3 4 5 6 8 जेट्स हैं और ये तकरीबन 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा के हैं। और ये चेक करो ज़रा, जिस तरह बसंत हो रही है, वाह क्या बात है। और वो एक नीचे आ गया, को बैठ के फ्लाई हो रहे। सबसे बड़ी बात ये है, दैट गाय ओवर देयर इज सिटिंग एंड फ्लाइंग। अगर मेरे कपड़ों में कुछ फ़र्क नज़र आ रहा है तो उसकी वजह यह है कि वो कल का दिन था और ये आज का नया दिन है। कल कुछ ऐसे हुआ कि उस फ्लाइंग दिखाते दिखाते उसके बाद कुछ ऐसा हम बिज़ी हुए, कुछ गपशप, ऑब्वियसली हम लोग नए फ्रेंड्स बना रहे थे, फ्लाइंग एज एन एक्टिविटी इंजॉय कर रहे थे, कर भी रहे थे फ्लाइंग, तो कल सारा कुछ मिस हो गया। सो आई थॉट कि इसको आज व्लॉग को कंटिन्यू किया जाए ऑन द सेकेंड डे। और इस दफ़ा हर दफ़ा की तरह नहीं, इस दफ़ा एक्चुअली हम दुबई मॉल जा रहे हैं। दुबई मॉल की गेम्स तो आप लोगों को पता है बिल्कुल ही अलग हैं और बहुत ही फिट हैं। और फैज़ान ने ये जो आ रहा है अभी तक दुबई मॉल नहीं देखा। और फैज़ान, ये मेरी शर्ट क्या हुआ? दुबई मॉल जा रहा हूँ, चले कोई निकाल। कभी किसी को ये मारते हुए देखा है जूतों के अंदर? क्या हरकतें कर रहे हो यार सुबह सुबह? क्या मतलब? ये जूतों के अंदर आप तो क्या हेयर ड्रायर मार रहे हो? तो और क्या करें? अगर ये होटल वाले देख लें ना, देख ले कैमरा। अगर ये होटल वाले देख लें तो हमें इसी वक्त बाहर निकाल देंगे। मैंने कल किसी को देखा तब आज मारा। खैर यार, दुबई मॉल जाना है और शॉपिंग करना इज अ मस्ट, वरना दुबई मॉल क्यों जा रहे? क्या बोल रहे? कोई ना चिपकली होती है नकली वाली भी, ऐसे फेंक दो ऊपर, पता चलता है खतरों के खिलाड़ी खिड़की से बाहर जाना। वकार ज़का से सीखा है कि कैसे खतरों का खिलाड़ी बनना है। तो वकार ज़का, इफ यू वॉचिंग, जो कि आई एम श्योर यू वाचिंग, तो ऑन है सीन, वापस आ रहा हूँ, करते हैं ऑन, इनको बताते हैं कि खतरों का खिलाड़ी मैं भी हूँ।
इनिशियल रिएक्शन क्या है? अच्छी जगह कोई नहीं, इससे महंगी भी जगह कोई हीरो को क्या फर्क दुनिया का सबसे बड़ा एक्वेरियम देखना है? यस, चेक करो। आपको पता है दुबई मॉल के अंदर आइस स्केटिंग रिंग भी है विद इन दुबई मॉल। चेक कराता हूँ। सिंस आई लव कैप्स तो मेरी फेवरेट भी 360 सामने है, तो कैप एक मस्ट है। कौन सी वाली लें फिर? ये लें कि वो लें? वर्थ है इसकी, अच्छी है ना? बहुत है ना? लेकिन मेरे लिए आपके सूट नहीं करेगी। मेरे लिए नहीं, मेरे मुझे ही सूट करेगी, आपके नहीं करेगी। नहीं, it suits me, right? It suits me, and I have one on, so This one is the go for. that's the go one. True. Bling bling shopping. ये क्या है? Oh wow, ये क्या है? Souvenir टाइप सा? ये तो वो है ना? Stickers. Happy? फैजान के न्यू शूज? हाँ, अभी पहन लिए। जॉर्डन जो है पाँव दुखा रहे थे। ओके, थैंक यू। लार्ज इन दिस टू। हम लोगों के पास बिल्कुल पैसे नहीं रह गए, हम फुकरे हो चुके हैं क्योंकि घर वालों की चीज़ें ले ली और हम कसम से ले ली है, लेकिन कोई बात नहीं। ये भी है, बट फुकरे हो गए हैं, एक्चुअली फुकरे हो गए। डॉलर इसलिए हमने लोगों ने डिसाइड किया कि सीधा फूड कोर्ट जाओ, भूख मिटाओ और इधर से बाहर निकलो। नहीं, पैसे ख़त्म हुए, पर बात यह कि भूख भी साथ साथ ही लगी हुई है और हम इंतज़ार करें थोड़ा अंधेरा हो बाहर, इसको जाके मैं दिखाऊं बुर्ज खलीफा और हम वाटरफॉल शो भी देखें। यार ये भी आप अपने लिए लाए हो और ये भी 2 पीस भी कितना खाओगे? थोड़ा सा नहीं, मेरा तो सिर्फ ये है, मैं तो ऑन रिकॉर्ड कह लूँ मेरा ये है, लेकिन नहीं माशाल्लाह यल्ला। ये देख रहे हो, गोल्ड एंड ऑल गोल्ड। हम किधर हैं इस वक्त? गोल्ड मार्केट है ना। तो अगर किसी ने डोनेशन देनी हो तो हम लोग इस वक्त हैप्पीली एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि फुकरा बेसिकली। तो फैजान साहब ने बैग भी ले लिया बिकॉज कलर मेरी पसंद का नहीं मिला, सामान ज़्यादा हो गया था, कलर अभी पसंद का नहीं मिला। वैसे वो द बार्गेन, सो ठीक है, मुझे थैले भी नहीं पकड़ने पड़ेंगे, जितनी शॉपिंग की थी सारी इसमें। फ़िलहाल हमारी शॉपिंग जो है ख़त्म ही नहीं हो रही है। अब ये लास्ट चीज़ थी शॉपिंग की, इसके बाद मेरे में हिम्मत नहीं है। मेरे में भी
ना पैसे ना हिम्मत है। एक दिरहम बचा है आउट ऑफ एवरीथिंग वी ब्रॉट। इतने बस पैसे हैं कि हम कल तक का गुजारा कर लें और बस घर पहुंच जाए। फुकरे हो चुके हैं। सो आई थिंक ये तो पार्ट हो गया शॉपिंग करना। और लेट्स गो टू, चलना है उधर फाउंटेन पे बुर्ज खलीफा। वो नहीं देखा तो लोगों को कैसे बताऊं। ये चीज चेक करो, हमने शॉपिंग क्या कुछ नहीं की। मैं मजाक नहीं कर रहा था जब मैं कह रहा था पैसे खत्म हो चुके। दिस इंक्लूड्स कॉफी बीन्स, नाइकी शूज, सुपोरा मेकअप एंड नाउ नूडल्स एंड स्ट्रॉबेरीज। सो इस बैग के अंदर बहुत कुछ है। अच्छा हो गया हमने बैग खरीद लिया, बिकॉज अगर हम ना खरीदते तो हम लोग दुबई मॉल में आके फुवारे को ना देख पाते। ये तो मुझे पक्का है। और फिर फैजान ने कंप्लेन करनी थी। सुबह से अभी तक हम सिर्फ खा रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, खा रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं। कौन खाना है? ओह माय गॉड। बॉक्स अच्छी है, बुरी नहीं है, बट लंदन जैसी नहीं है। माशाल्लाह काफ़ी स्पीड है। मुझे कहा जाता है कि बहुत जल्दी खाते हो जी। मैंने तो कहा है कि मैं अगर खाना शुरू हो जाऊं तो फिर मैं तेज़ खा जाता हूं। कभी नहीं कहा, हमेशा यही कहा। मैं गरीब आदमी, कॉफ़ी पीता हूँ बस। कॉफ़ी भी पीनी थी अभी। थकावट की हालत बुरी हो चुकी है और हमारे साथ एक मशहूर हस्ती हैं उस्मानिंग। और क्या था? टैपिंग। नहीं, वो क्या कहा था उसने? नहीं क्या कहा? ये सही हो गया। नहीं वो नासिर जान। वो क्या था? नासिर जान, हमारा अपना वेरी ओन नासिर जान, दी लेजेंड नुमान खान दी लेजेंड। कितना शर्मा रहे यार आप लोगों से। तो हम लोग काफ़ी घूम फिरे, काफ़ी थकावट हुई, तो अब हम लोगों को वापस जाना है क्योंकि रात के 10:30 हो चुके हैं और 2 बजे से मैं निकल के इधर आया हूँ। और ये कुरियाँ क्यों करा रहे हैं इतने गौर से? तो कभी इन्होंने तस्वीर ऊँट के साथ असल के साथ नहीं खिंचवाई। क्या बात है। बाबा जी चेक करें असल में ऊँट तो नहीं उड़ जाएगा कहीं, वो पता नहीं है। उस्मानिक वो ऐसे ही देख रहे थे कि लग रहा है ऊँट उठ के अभी इनकी बात सुने। वैसे उस्मानिक कैसा लगा दुबई मॉल? सही इन लोगों को बताओ। हाँ जबरदस्त। अभी देखा ही कहाँ है आपने? जबरदस्त है और क्या? नहीं कुछ भी नहीं देखा अभी तो। आपको कैसा लगा? आप बता दें। बहुत क्या खास था? क्या कुछ नहीं था? आप ये पूछो। तो भाई हम लोगों को खुदाफिज कहो मेरी तरफ से, उस्मानिक की तरफ से और फैजान की तरफ से गुड नाइट ही समझो, क्योंकि थकावट लेवल की है। पाकिस्तान के हिसाब से 12 बजे और पाकिस्तान के हिसाब से 12 मतलब यहाँ 11, 2 बजे के निकले हुए। तो यू कैन वेल इमेजिन क्या इस वक्त हाल होगा। सो लाइक ऑलवेज, क्या कहते हैं उस्मान? स्टे हेल्दी। बाय बाय।